तो तू तो मेरे से ज्यादा गंदा है भाई। पुराना हो गया। तुम कौन से नए हो? पुराना हो गया। क्या हो गया? मुंह पे छींका साड़ी मेरे। हेलीकॉप्टर के ड्राइवर लग रहे हो वैसे भी। तो क्या कर रहा है? मुंह पे छींका मेरे। दो भी दे रहे क्या? क्या कर रहा तुम? पागल तो नहीं हो? सॉरी भाई। मार छींकन के तो चार। अरे जाड़। पागल है तुम? बात सुनो, हम यार कहाँ से आए हो? बलूचिस्तान से। बलूचिस्तान में लोगों को छींके नहीं आती क्या? भाई कमीज नहीं है तेरे को? कमीज पहनी है। कमीज तो पहनी हुई है, प्यार से छींकना। भाई हट जा, हट जा, हट जा। अबे भाई वायरस लग जाएगा इसको। क्या हो गया यार? वायरस लग जाएगा इसको। वायरस तो लग चुका, तुम जो लेके घूम रहे हो। और इससे ज्यादा क्या वायरस लगेगा? ठीक है, मैं मार रहा हूँ, आप मार रहे हो। सॉरी भाई। ड्रामा आ रहा है, पता है। अरे कहाँ से ड्रामा आ रहा है? सॉरी भाई। अच्छा भाई, भाई एक जगह में कैमरा लगा लो वाले भाई। यार वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं भाई। क्या कर रहा है भाई रिकॉर्ड क्या रिकॉर्ड? नदी भाई, नदी भाई जाऊंगा तेरे लिए। डॉक्टर ने कहा कचरा देख के छींक आएगी। देखना कचरा ला रहा हूँ। इधर आओ। ये अच्छा रिकॉर्ड। छोड़ है भाई, इधर आ। अच्छा भाई क्या हो गया? ये क्या किया तुम? यार ये तो अल्लाह माफ करे बलगम वाला। तो बलगम वाला है तो ये क्या किया तूने? मुंह के ऊपर थूकेगा तू? यार थूका नहीं है भाई, डॉक्टर ने कहा है गंदी जगह पे थूका करो जाके। आराम कर लो भाई, मेरा दिमाग वैसे घुमा, बता दूं मैं। दिमाग मेरा भी घुमा। मेरा घुमा बता दूं मैं पहले से। वो क्या? चलो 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 यार, एक सेकंड वो देखो। क्या किए? क्या आपको क्या हो गया? ये सॉरी। अच्छा भाई, भाई भाई रिकॉर्डिंग कर रहे, रिकॉर्डिंग कर रहे, रिकॉर्डिंग कर रहे। वो देखो कैमरा लगा। नहीं बात भाई, वो कैमरा। नहीं भाई, नहीं भाई, अब कैमरा। मजाक कर रहे हैं। वो देखिए कैमरा लगा सामने, देख रहे हैं? देख रहे हैं? ये जरा हटके एक वो लगाओ। छोड़ दिया है तुम्हारे को बनाया हमने पागल। याद दिला दो।